तो अम्मी मैंने कुछ शायरी लिखी उसके लिए कि पूछे अगर तुझसे तेरे घर वाले मेरे बारे में तो तू ना कह देना। पूछे अगर तुझसे तेरे घर वाले मेरे बारे में तो तू ना कह देना। और अभी वक्त लगेगा मुझे तेरे काबिल बनने में मेरी जान। अगर कोई अमीर घर का रिश्ता है तेरे लिए तो तू हाँ कह देना। तो अम्मी मैंने कुछ शायरी लिखी उसके लिए कि पूछे अगर तुझसे तेरे घर